Everyone, this is Sylvester Rodrigues, CEO MD, Ace Cars Expert. As I told you that we're going to come up with the series of all the features of a car, this is the second series of comfort. Yes, it's about the comfort, and we have with us Mr. Samir Shinde, who's going to explain about all these features. Samir ji, aap kaun sa batane wale, kya hai comfort features mein? Aaj hum five features ke baare mein baat karne wale hain. Okay, five features. Comfort, hume jo comfort dete hai while the driving. Achha. To pehla hamara features rahega push start button. Push start button. Yes, push start button. Push start button mein kya? Push start button ye sir, aaj ke har ek gaadi mein push start button aata hai sir. Okay. Iske i20 ho, i20 ke jaise top end variant mein ya Honda City V variant mein, ye sab isme Zeta, Honda CR Zeta variant mein, ye sab variant se push start button start hota hai. Okay. Push start button ke sath mein apne ko dusra ek benefit ye hai, wo smart hone ki wajah se hum log gaadi agar mere ko open karni hai ya band karni hai to hum door handle pe ek knob hota hai black color ka, usse hum gaadi ka door handle door pe open automatically wo khul jata hai, but us nazdeek wo keys hamare jeb mein ya hath mein honi chahiye, to sensor se wo khul jati hai. Yes, actually wo sensor hai. What a system, you know, you don't have to open it automatically. Once you go to the car, car gets automatically open. Bahut badhiya center. Aur push start button jo push start button aisa hai jaise ki hum log jaise car mein baithe hain, agar aapka jo key hai, jo smart key, agar aap pocket mein bhi rakhoge sirf aapko clutch press karke aapko sirf button tap karna hai, so ye car stop matlab ho jayegi. Iska benefit ye hai ki aapko wo ignition chalu nahi karna hoga, ignition nahi karna padega, sab nahi karna padega, sirf ek button daba di gaadi shuru aur aap, to ye comfort hai, ye comfort hai. Yes, ye push start button hai. This is the comfort of push start button basically. तो दूसरा कंफर्ट क्या है? दूसरा है हमारा ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टेबल. बढ़िया, ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टेबल. यस, ये हर एक गाड़ी में नहीं होता. अगर बेसिक वेरिएंट लेंगे तो सिर्फ हम आगे पीछे कर सकते हैं, ये अप एंड डाउन नहीं होता. मतलब ये मुझे पता है कि कोई भी गाड़ी आप ले लीजिए, पुरानी गाड़ियों में आप ले लो कि को पैसेंजर हो आपको आगे पीछे ही करनी पड़ती है ऐसा कोई पुराने सेंट्रो वगैरह देखो, सिर्फ उसमें आगे पीछे ऊपर नीचे नहीं कर सकते. करेगा इससे हाइट एडजस्टमेंट से क्या हेल्प होता रहेगा? हाइट एडजस्टेबल से अपने को कैसे, कोई कोई लोग अभी जो ड्राइविंग का उनका जो ये जिसका हाइट कम है तो करेक. फिर उनको आगे आके कार से चलना पड़ता है. हाइट एडजस्टमेंट जब हाइट अगर हम अप करेंगे सीट को तो ऑटोमेटिकली अपना जो तो कंफर्ट रहता है, चलने में वो बैक में कोई प्रॉब्लम नहीं आती, नहीं होगा. ये अगर मेरे को गाड़ी एकदम अगर ऑन हाईवे पे हो, अगर मेरे को कंफर्टेबली सीट करके अगर पीछे भी चलानी है तो करेक्ट आई कैन pull up the steering and drive the car. तो थोड़ा आराम से जा रहा हूँ, yes, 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 long drive पे जा रहा हूँ, तो push करके थोड़ा ऐसा pull करके अपनी तरफ पे लेके गाड़ी को अच्छी तरह से मैं चला सकता हूँ, बहुत ही comfort कर दे. टेलीस्कोपिक भी है, टेल भी है. Yes. तो पर हर एक गाड़ियों में, हर एक गाड़ी में नहीं आता ये, जैसे कि i20 के टॉप एंड वेरिएंट में आता है एंड टेलीस्कोपिक होंडा सिटी में भी आता है. ये थोड़ा हाई वेरिएंट के गाड़ियों में नहीं आता है, मिडिल वेरिएंट में नहीं. मिडिल वेरिएंट में आपको टिल्ट मिलेगा लेकिन टेलीस्कोपिक आपको टॉप एंड वेरिएंट में नहीं मिलेगा. ज्यादा ही कंफर्ट बड़े बड़े हाई वेरिएंट्स में मिलता है, मिलेगा. छोटे छोटे अभी तक वेरिएंट में आए नहीं है, अवेलेबल नहीं है अभी तक. और नेक्स्ट हमारे अपना जो फीचर है वो है सर क्रूज कंट्रोल है, क्रूजिंग कंट्रोल. वाओ, नाइस, वेरी नाइस. ये स्पीड अप के लिए, हां ये स्पीड अप के लिए है. क्रूजिंग कंट्रोल भी अपन सिटी में तो बेसिकली यूज ही नहीं होता. नहीं नहीं, क्रूज कंट्रोल भी आपको 14 to 15 lakhs में ही सॉरी मिलेगा आपको. अबाउट द यस हाई रेंज कार्स, हाई रेंज के होंडा एक पर कैसे वर्क होता है, हाउ डिड इट वर्क, ये बटन दबता है कैसे होगा सर? की जैसे हम लोग वैसे नहीं हाईवे पे या पुणे एक्सप्रेस हाईवे पे रहेंगे जहाँ पे कंटिन्यूसली गाड़ी 720 स्पीड पे चलते हैं, एक कंसिस्टेंट स्पीड पे किलोमीटर पे चलेगी, तो यू कैन जस्ट प्रेस दैट बटन, प्रेस दैट बटन क्रूज एंड आपको सिर्फ स्पीड सेट करना है. करेक्ट, तो वो ऑटोमेटिकली वो सी स्पीड पे वो ड्राइव होती है. यस, एंड अगर आपने ब्रेक मारा, अप्लाई किया ब्रेक, तो ऑटोमेटिकली वो डिसकंटिन्यूस हो जाएगा. इतना सिंपल है, वंस यू आर ऑन द ड्राइव. अगर आप पुणे हाईवे पे हो, सूरत पे हो, जो आप हाईवे पे चला रहे हो एकदम, और 80, 90, 120 की स्पीड पे, तो उस बटन में मिनिमम उतना स्पीड होना चाहिए, 60 या 70, उतने ही स्पीड में हम लोग गाड़ी चला सकते हैं. मतलब तो तो उसके लिए कोई फिफ्थ गियर या ज्यादा वो सब नहीं, क्योंकि वो एक सेट हो जाता है, सेट हो जाता है, और वो मैकेनिकली की वो ले लेते हैं. और अभी हमें लास्ट फीचर जो बचा हुआ है वो हमें बताना है. वो लास्ट फीचर अपना ये रहेगा स्टीयरिंग कंट्रोल्स विद ब्लूटूथ फंक्शन. ओके, हाँ ये तो बहुत यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है आज के डेट में, बहुत ही यूनिक. ब्लूटूथ फंक्शन होना, एंड हर एक गाड़ी में ये सेकेंड वेरियंट से ही हर मैन्युफैक्चरर है
दे विल प्रोवाइड करेक्ट. हाँ जैसे कि मारुति में देखोगे डिजायर में नहीं रिएक्स है में भी सेकंड वेरिएंट में भी फंक्शंस एंड ऑल स्टेइंग कंट्रोल्स ब्लूटूथ भी आता है एंड फोन कंट्रोल्स भी आते ही है. तो ये मतलब मोबाइल से सब कनेक्टिविटी वीडियोस और सब कुछ जो आपको सुनना है. एक्चुअली अगर मेरे को ब्लूटूथ अगर मेरा गाड़ी से स्टार्ट है सो आई कैन अटेंड द कॉल व्हाइल द ड्राइविंग एंड अगर मेरे को वॉल्यूम कम करना है अगर मैं कोई सॉन्ग सुनना है करेक्ट तो भी मैं बराबर से मतलब पूरा वो स्टीयरिंग पे आ जाता है. स्टीयरिंग पे पूरे कंट्रोल्स आ जाते हैं. कंफर्ट है इधर उधर आपको झुकना नहीं पड़ता या ये ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता. स्टीयरिंग आपका ड्राइविंग में भी फोकस रहेगा एंड अगर आपको जो मस्ती मजाक करना है वो भी हम कर सकते हैं व्हाइल ड्राइविंग. सही बात है. सो दीज वर ऑल दी कंफर्ट फीचर्स व्हिच वी टोल्ड यू गाइस. वी गोना कम विद द थर्ड फीचर आल्सो. सो गाइस वी आर टू हेल्प यू टू लेट यू नो इफ यू लाइक दिस वीडियो comment on it or subscribe to our videos. Give a thumbs up for us if you've done a good job. If you want to know something, let us know what can we do for you so we can put some new videos about the automobiles and the cars. Thank you very much for seeing this video. Thank you very much.